नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जमाई शैतान की तरफ से है, बस जब किसी को जमाई आए तो जहां तक हो सके उसे रोके, क्योंकि जब कोई जमाई लेते हुए हा हा करता है तो शैतान उस पर हंसता है। सहाबी रसूल फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नमाज में इधर उधर देखने के मुतालिक पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये शैतान की एक उचक है जो वो तुम में से एक की नमाज में से कुछ उचक लेता है।